ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ। ଆଜି ତୁମେମାନେ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ୱାନ୍ର ଗୋଟିଏ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଦେବ। ଏହି ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷାରେ ତୁମକୁ ବହୁତ ପ୍ରଶ୍ନ ପଚରାଯିବ ଏବଂ ତୁମେ ତାହାକୁ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରରେ କିପରି କରିବ ତାହା ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲି ଦେଖାଇବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହି ପରୀକ୍ଷାର ନିୟମଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା। ଏହା ଗୋଟିଏ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ ପରୀକ୍ଷା ଅଟେ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମକୁ ଦିଆଯାଇଥିବା ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ କିପରି ବ୍ୟବହାର କରିବ ତୁମେମାନେ ଦେଖାଇବ। ଏହି ପରୀକ୍ଷାଟି 45 ମିନିଟ୍ର ହେବ। ତୁମକୁ ଦିଆଯାଇଥିବା ପ୍ରତ୍ୟେକ ପ୍ରଶ୍ନ ପାଇଁ ତୁମକୁ ତାହାର ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ସହ ଗୋଟିଏ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖାଯିବ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ତୁମେ ନିଜେ ଦେଖିପାରିବ ତୁମେ ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ସଠିକ୍ ଦେଇଛ କି ନାହିଁ। ତୁମେ ତୁମର ଉତ୍ତରକୁ ଭିଡ଼ିଓ ସହ ମିଳାଇପାରିବ। ଯଦି ତୁମର ଉତ୍ତର ଭୁଲ ଅଟେ ତେବେ ତୁମେ ସଠିକ୍ ଉତ୍ତର ପାଇଁ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖି ଶିଖିପାରିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ପରୀକ୍ଷା ଆରମ୍ଭ କରିବା। ପ୍ରଥମେ ଚାରୋଟି ସ୍ଲାଇଡ୍ ଇନସର୍ଟ କର। ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ଟିକୁ ଟାଇଟଲ୍ ସ୍ଲାଇଡ୍ ନିଅ ଏବଂ ଦିଆଯାଇଥିବା ଲାଇନ୍ଟିକୁ ଟାଇପ୍ କର। ତାପରେ ତାହାକୁ ପାଞ୍ଚ ଥର କପି ପେଷ୍ଟ କର। ଧ୍ୟାନ ଦେବ କି କପି ହୋଇଥିବା ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲାଇନ୍ ନୂଆ ଲାଇନ୍ରେ ଆସିବା ଆବଶ୍ୟକ। ଏବେ ତାହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କୁ ଦେଖାଅ। ବର୍ତ୍ତମାନ ପ୍ରଥମେ ପାଞ୍ଚଟି ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ନିଅ। ଏବେ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍ ନେବା ପାଇଁ ତୁମେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପେନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର, ରାଇଟ୍ କ୍ଲିକ୍ କର। ତାପରେ ନ୍ୟୁ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଲାଇଡ୍ଟି ଆସିଯିବ। ଏବେ ତୃତୀୟ ସ୍ଲାଇଡ୍ ପାଇଁ ସେହିପରି ଆଉଥରେ ଇନସର୍ଟ କର ଏବଂ ସେହିପରି ଆଉଥରେ ଆଉ ଗୋଟେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଇନସର୍ଟ କର ଏବଂ ସେହିପରି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଇଥିବା ଭଳି ଆଉ ଗୋଟିଏ ନୂଆ ସ୍ଲାଇଡ୍କୁ ଇନସର୍ଟ କର। ଏବେ ଏହିପରି ତୁମ ପାଖରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଞ୍ଚଟି ସ୍ଲାଇଡ୍ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁଥିରେ ପ୍ରଥମ ସ୍ଲାଇଡ୍ଟି ପୂର୍ବରୁ ଥିଲା। ଏବେ ଏଥିରେ ଲେଖା ହୋଇଥିବା ଲାଇନ୍ଟିକୁ ତୁମେ କପି ପେଷ୍ଟ କରିବ। କପି ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏହା ଉପରେ କ୍ଲିକ୍ କର। ଏବେ ଏହି ଲାଇନ୍ଟିକୁ କପି କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ଏହାକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଲାଇନ୍ଟିକୁ ପ୍ରଥମେ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଏହାପରେ ଏହାକୁ କପି କରିବା ପାଇଁ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ସିର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ବ୍ୟବହାର କର ଏବଂ ତାପରେ ଏହାକୁ ପେଷ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଲାଇନ୍ର ଶେଷରେ ରଖ ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି ଏବଂ ଗୋଟିଏ ଥର ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର। ଏହାପରେ ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଭି ବ୍ୟବହାର କରି ଏହି ଲାଇନ୍ଟିକୁ ପେଷ୍ଟ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ସେହିଭଳି ଆଉଥରେ ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ପ୍ରେସ୍ କର ଏବଂ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଭି ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ ଏବଂ ପୁନର୍ବାର ଆଉଥରେ ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ ଏବଂ ଆଉଥରେ ଏହାକୁ ପେଷ୍ଟ କର। ସେହିଭଳି ଆଉଥରେ ଏଣ୍ଟର ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ ଏବଂ ଆଉଥରେ ପେଷ୍ଟ କର। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ତୁମେ ଏହାକୁ କପି ଏବଂ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିବ। ଏବେ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଏବଂ ତୁମେ ଲାଇନ୍ର ଟେକ୍ସଟ୍କୁ କିପରି ବୋଲ୍ଡ ଇଟାଲିକ୍ କରିବ ଦେଖାଅ ଏବଂ ତୁମେ ଫଣ୍ଟ କଲର୍କୁ କିପରି ବଦଳାଇବ ତାହା ମଧ୍ୟ ଦେଖାଅ। ଏବେ ତାହାକୁ ତୁମର ଶିକ୍ଷକଙ୍କୁ ଦେଖାଅ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଫଣ୍ଟ କଲର୍ ବୋଲ୍ଡ ଏବଂ ଇଟାଲିକ୍କୁ ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରଥମ ଲାଇନ୍ଟିକୁ ସିଲେକ୍ଟ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି। ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଲାଇନ୍ଟିକୁ ପ୍ରଥମେ ସିଲେକ୍ଟ କର। ଏହାପରେ ଏଥିରେ ବୋଲ୍ଡ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ତୁମେ ତୁମର କର୍ସର୍କୁ ଫର୍ମାଟ୍ ମେନୁରେ ବୋଲ୍ଡ ଅପସନ୍ ପାଖକୁ ନେଇ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର ଯେଉଁଭଳି ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଛି।
एहा द्वारा तुम्हारा टेक्स्ट गुड़िक प्रथम लाइन रो टेक्स्ट गुड़िक बोल्ड हो जिवो एहा परे द्वितीय लाइन टी को सिलेक्ट करो एही बळी भाबरे तुम्हें द्वितीय लाइन टी को सिलेक्ट करो एवं एहा को इटालिक करिबा पई फॉर्मेट मेनू रे थिबा आई लेखा जेथिबा इटालिक ऑप्शन पाखो को जाई गटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखी पारिबो तुम्हारा टेक्स्ट गुड़िक इटालिक होई जाइछि जे भळी तुम्हें वीडियो रे देखी पारु छौ एहा परे एतिरे फॉन्ट कलर को व्यवहार करिबा पई तृतीय लाइन टी को सिलेक्ट करो जे भळी वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट मेनू रे फॉन्ट कलर लेखा जाइथिबा ए पाखो को नै ड्रॉप डाउन आइकन को गटे थरो क्लिक करो तुम आगरे गटे बॉक्स ओपन हेबो जेउथिरे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार रो कलर रहिछि तुम्हें गटे कलर को बाछो एवं ताको सिलेक्ट करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हें सिलेक्ट करथिबा कलर अनुजाई तुम्हारा टेक्स्ट रो कलर चेंज हो जाइछि ता परे फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन रो अभ्यास करो एहार व्यवहार द्वारा तुम्हें एनवायरनमेंट शब्द को खोज एवं ताहाकु क्लाइमेट शब्द द्वारा रिप्लेस करो तुम्हें एहा करि सारिबा परे ताहाकु तुम्हारा शिक्षक को देखाओ वर्तमान फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हें कंट्रोल प्लस एफ बटन रो व्यवहार प्रथमे करो एहा द्वारा तुम आगरे गोटे बॉक्स आसी जिवो जेउथिरे प्रथम ऑप्शन टी तुम्हें देखि परिबो सर्च फॉर रहिछि अर्थात तुम्हें केउ वर्ड टी को खोजिया पई चाहुछो एबे तुम्हारा पैराग्राफ रे एही वर्ड टी को प्रथमे कॉपी करो एनवायरनमेंट शब्द टी को एवं फाइंड एंड रिप्लेस रो बॉक्स को जाई एटारे तुम्हें यहाँ को लेखि परिबो किंबा पेस्ट करि परिबो एहा परे तुम्हें एहिठारे फाइंड लेखा जाइथिबा जागा रे तुम्हें क्लिक थरे करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो एही वर्ड टी परवर्ती लाइन ले जेउठार अछि ता हाइलाइट होउछि सेही परे आउ थरे प्रेस करो एवं ए तृतीय लाइन ले हाइलाइट होउछि सेही भली एहा को आउ थरे प्रेस करो एवं तुम्हें एहा को चतुर्थ लाइन ले हाइलाइट होउथिबार देखि परिबो सेही भली एहा को आउ थरे प्रेस करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो एही शब्द टी पंचम लाइन ले मध्य हाइलाइट होउछि एबे एहा को जेउं शब्द द्वारा रिप्लेस करिया पई चाहुचो सेही शब्द को एहिठारे टाइप करो जेउं भली वीडियो रे एहिठारे टाइप करा जाइछि क्लाइमेट एहा परे एहिठारे दुईटी ऑप्शन रहिछि रिप्लेस एवं रिप्लेस ऑल रिप्लेस ऑल ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम आगरे बॉक्स ओपन होउछि ओके उपरे गोटे थरो प्रेस करो तुम्हें देखि परिबो तुम्हार पैराग्राफ रे एनवायरनमेंट शब्द टी परिवर्तन होई क्लाइमेट होई जाइछि एबे तुम्हें टूल बार रो समस्त ऑप्शन गुड़ी को किपरि हाइड करिबो किंबा लुचाइबो देखाओ तुम्हें एहा करि सारिबा परे ताहाकु तुम्हार शिक्षक को देखाओ वर्तमान टूल बार रो ऑप्शन गुड़ी को हाइड करिबा किंबा लुचाइबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हार कर्सर किंबा पॉइंटर को व्यू मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि तापरे एही ठारे थिबा टूल बार ऑप्शन पाखो को तुम्हार कर्सर नियो सेठारे आउ गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउठार तुम्हें देखि परिबो किछि टूल बार सिलेक्ट होई अछि एबे ड्रॉइंग उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम्हें देखि परिबो ड्रॉइंग टूल बार टी लुचि जाइछि एबे पुनर्बार व्यू मेनू को जाई टूल बार ऑप्शन को जाओ या परे लाइन एंड फिलिंग टूल बार ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर जे भली वीडियो रे देखा जाइछि एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो लाइन एंड फिलिंग टूल बार टी लुचि जाइछि एबे सही भली पुनर्बार व्यू मेनू को जाई टूल बार ऑप्शन को जाओ
एवं सेठारे प्रेजेंटेशन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एबे तुम्हें देखिपार प्रेजेंटेशन टूल बारटी लुचि जाइछि। एबे सही भली पुनर्बार व्यू मेनू को जाओ एवं तापरे टूल बार ऑप्शन को जाई सेठारे तुम्हें स्टैंडर्ड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम्हें देखिपार स्टैंडर्ड टूल बारटी लुचि जाइछि। तापरे परवर्ती स्लाइड को कंटेंट स्लाइड को परिवर्तन कर एवं तुम्हें यही स्लाइड रे किपरी गोटे चित्र को इनसर्ट कर देखाओ। किंतु मन रखिब चित्रटी को इनसर्ट करिबा पई तुम्हें इनसर्ट मेनू को व्यवहार करिबो नहीं। तुम्हें एहा करि सारिबा परे ताहा को तुम्हारा शिक्षक को देखाओ। वर्तमान गोटे स्लाइड रे पिक्चर को इनसर्ट करिबा पई प्रथमे तुम्हें द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं एको कंटेंट स्लाइड को बदलाओ टाइटल कंटेंट स्लाइड को जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एबे तुम्हें देखिपारिबो एठारे चारोटी ऑप्शन रहिछि। एथिरे तुम्हें टेबल इनसर्ट करि पारिबो किंबा तुम्हें एथिरे चार्ट इनसर्ट करि पारिबो किंबा एथिरे तुम्हें पिक्चर इनसर्ट करि पारिबो। जेहेतु आमे पिक्चर इनसर्ट करिबा तेणु एहा उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा गोटे बॉक्स आसिबो जेउथिरे तुम्हें देखिपारिबो एठारे चित्र किछि अछि एवं तुम्हें तुम्हारा फाइल रे क्यों फाइल रे चित्र रहिछि ताहा को बाछि पारिबो। मध्य एठारे गोटे चित्र को सिलेक्ट कर एवं तापरे ओपन उपरे गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा सही चित्रटी तुम्हारा फाइल रे इनसर्ट होइजिबो जेउ भळी तुम्हें वीडियो रे देखि पारुछो। परवर्ती स्लाइड को ब्लैंक स्लाइड को परिवर्तन कर। एही स्लाइड रे गोटे चित्र तैयारी करिबा पई तुम्हें ड्राइंग टूल बार को व्यवहार कर। तुम्हें एहा करि सारिबा परे ताहा को तुम्हारा शिक्षक को देखाओ। वर्तमान आउ गोटे नुआ स्लाइड रे गोटे चित्र तैयारी कर। एथिपई प्रथमे तुम्हें तृतीय स्लाइड को सिलेक्ट कर एवं एहा को ब्लैंक स्लाइड को चेंज कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। एबे एठारे चित्र को तैयारी करिबा पई तुम्हें देखि परिबो एठारे ड्राइंग टूल बार शो करू नाही। एबे ड्राइंग टूल बार को इनसर्ट करिबा पई प्रथमे तुम्हें व्यू मेनू को जाई गोटे थर क्लिक कर। तापरे टूल बार को जाई ड्राइंग ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम्हें देखिपारिबो एबे ड्राइंग टूल बार टी आसी जाइछि। एबे एठारे ड्रॉप डाउन आइकन को थरे क्लिक कर एवं एठारो गोटे चित्र को क्लिक कर जो भाई वीडियो रे वर्तमान सिलेक्ट करा जाइछि एवं एहा को तुम्हारा स्लाइड रे तैयारी कर। एही भले भाव रे तुम्हें तुम्हारो माउस किंबा टचपैड रा बाम बटन को दबाई रखी तुम्हें चित्रटी को टाणी पारिबो जो भली वीडियो रे देखा जाइछि। एबे एथिरे परिवर्तन करिया पई तुम्हें एहिठारे एहार लाइन लो वेथ को बढ़ाई पारिबो एवं एहिठारे तुम्हें एरो ऑप्शन ऊपर को जाई तुम्हें चेंज करि पारिबो किंबा कलर पाखो को जाई तुम्हें यार कलर को चेंज करी परिबो आउटलाइन लो कलर को चेंज करी परिबो जो भाई वीडियो रे वर्तमान आउटलाइन लो कलर को चेंज कराई छी किंबा जदि तुम्हें फिल करिया पई चाहुचो कलर तो फिल ऑप्शन को जाई एठारे गोटे ऑप्शन को क्लिक कर एवं तापरे या मध्य रे कलर को फिल करिया पई कलर ऑप्शन को जाई एठारे तुम्हें गोटे कलर को बाछी परिबो जो कलर को तुम्हें फिल करिया पई चाहुचो एठारो गोटे स्टाइल को तुम्हें बाछी पारिबो एठारो तुम्हें गोटे स्टाइल को बाछी पारिबो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि। या पर तुम्हें देखि पारिबो
तुम्हें सिलेक्ट करथिबा कलर टी तुम्हारो चित्र रे आसी जाइछि। पुनर्बार एही स्लाइड को ब्लैंक स्लाइड करो एवं गैलरी ऑप्शन रु गोटे ऑब्जेक्ट को इंसर्ट करो एवं तापरे एहा विषय रे किछि लाइन लेखो एवं लेखि सारिबा परे एहा को तुम्हारो शिक्षकन को देखाओ। वर्तमान परवर्ती स्लाइड रे गोटे ऑब्जेक्ट को इंसर्ट करिबा पई प्रथमे परवर्ती स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं एहा को ब्लैंक स्लाइड को परिवर्तन करो जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे एथिरे ऑब्जेक्ट को इंसर्ट करिबा पई तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को टूल्स मेनू को नै गोटे थरो क्लिक करो तापरे गैलरी ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम अगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउतिरे तुम्हें देखि पारिबो विभिन्न प्रकार थीम रहिछि। एठारे तुम्हें अप एरो की डाउन एरो की व्यवहार करि पारिबो किंबा स्क्रॉल बार व्यवहार करि पारिबो। एठारे गोटे थीम को सिलेक्ट करो एवं ताहा मध्यरु गोटे चित्र को सिलेक्ट करो। एहा ऊपर गोटे थरो राइट क्लिक करो एबे इंसर्ट ऑप्शन को जाई कॉपी ऊपर गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा सेही चित्रटी तुम्हारा स्लाइड रे आसी जिवो। एबे गैलरी ऑप्शन टी को हाइड करिया पई एठारे क्लिक करो जहा द्वारा तुम्हारा गैलरी ऑप्शन टी हाइड होई जिवो अर्थात लुची जिवो। एहा परे तुम्हारा एही ऑब्जेक्ट विषय रे किछि टाइप करिबा पई प्रथमे तुम्हें ड्राइंग टूल बारे थिबा टेक्स्ट टूल को गोटे थरो क्लिक करो एवं तुम्हारा स्लाइड रे एठारे तुम्हें बाम बटन को दबाई रखी तुम्हारा माउस किंबा टच पैड रो गोटे बॉक्स तैयारी करो एवं ताहा मध्य रे वीडियो रे लेखा जाइथिबा भली तुम्हें एठारे एही ऑब्जेक्ट विषय किछि लेखि पारिबो जेउ भली वर्तमान वीडियो रे टाइप करा जाउछि। एही भली भाबरे तुम्हें एठारे एही ऑब्जेक्ट विषय रे किछि लेखि पारिबो। एही भली भाबरे जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि एही भली भाबरे तुम्हें एठारे टाइप करि पारिबो कंप्यूटर इज एन इलेक्ट्रॉनिक मशीन व्हिच मेक्स आवर वर्क इजियर। एही भली भाबरे तुम्हें एही ऑब्जेक्ट विषय रे किछि लेखि पारिबो। तापरे तुम्हें स्लाइड नंबर को किपर इंसर्ट करिबो देखाओ तुम्हें बैकग्राउंड कलर को मध्य किपर चेंज करिबो देखाओ। तुम्हें एहा करि सारिबा परे ताहा को तुम्हार शिक्षक को देखाओ। प्रथमे आमे पेज नंबर को इंसर्ट करिबा। इंसर्ट करिबा पई तुम्हें तुम्हार कर्सर किंबा पॉइंटर को इंसर्ट मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो तापरे सेठारे थिबा पेज नंबर ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। तुम आगरे हेडर एवं फुटर र बॉक्स टी ओपन हेबो। एठारे डेट एंड टाइम ऑप्शन को रिमूव करो अर्थात हटाई दियो एवं तापरे फुटर ऑप्शन को मध्य एठारे गोटे थर क्लिक करी हटाई दियो। एबे स्लाइड नंबर उपरे गोटे थर क्लिक करो एवं तापरे एठारे अप्लाई टू ऑल ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें देखि परिबो तुम्हारो स्लाइड रे पेज नंबर इंसर्ट होइ जैछि। एबे एहारो बैकग्राउंड को चेंज करिबा पई तुम्हें तुम्हारो कर्सर को फॉर्मेट मेनू को नै गोटे थर क्लिक करो तापरे पेज ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो। एठारे बैकग्राउंड को चेंज करिबा पई फिल ऑप्शन पाखरे थिबा ड्रॉप डाउन आइकन को गोटे थर क्लिक करो। एठारे विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि एठारे कलर को सिलेक्ट करो एवं तापरे
एठारे विभिन्न कलर मध्य जेकोसी गोटे कलर को बाछी पार एपाई तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करोटे कलर को सिलेक्ट कर तापर ओके बटन को गोटे थर प्रेस कर। एबे तुम आगर गोटे बॉक्स आसीब एही बैकग्राउंड को समस्त स्लाइड रे अप्लाई करिया पई चाहुचो किंबा नाही एबे नो ऊपर गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा एही बैकग्राउंड केवल सेही स्लाइड रे ही इंसर्ट हेबो। एबे तुम्हें देखी पारिब तुम्हें सिलेक्ट करथिबा स्लाइड रे एही बैकग्राउंड रे आसी जाइछि। तापर तुम्हें टेक्स्ट एवं चित्र रे किपरि कस्टम एनिमेशन लगाइबो देखाओ। तुम्हें यह कर सारापर ताकि तुम शिक्षक को देखाओ। वर्तमान कस्टम एनिमेशन को व्यवहार करने प्रथमे तुम्हें प्रथम स्लाइड को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जापर कस्टम एनिमेशन को व्यवहार करने प्रथमे तुम्हें प्रथम लाइन टी सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जा एहा परे तुम्हें एहिठारे कस्टम एनिमेशन ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर। एहा परे एहिठारे लिखा जाइथिबा एड ऑप्शन उपर गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो। एहिठारे तुम्हें देखि परिबो विभिन्न प्रकार ऑप्शन रहिछि एवं सेथिरे विभिन्न प्रकार इफेक्ट्स गुड़िक रहिछि। एबे एहिठारे तुम्हें जेकोनसी गोटे इफेक्ट्स को बाछि परिबो एवं तापर ओके बटन को प्रेस करो। एबे सही बोली तुम्हें द्वितीय लाइन टी को सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एवं तापरे पूर्व परि एड ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो। एहिठारे तुम्हें स्क्रॉल बार को व्यवहार करि परिबो एवं जेकोनसी गोटे इफेक्ट्स को क्लिक करो एवं तार प्रीव्यू देखि परिबो एवं तापरे ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा तुम्हारा द्वितीय लाइन में मध्य इफेक्ट्स एड हो तृतीय लाइन टी सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जापर पुनर्बार एड ऑप्शन को जाई गोटे थर क्लिक कर एवं तापरे एठारे आउ गोटे ऑप्शन को क्लिक कर एवं ता मध्यरु जेकोनसी गोटे इफेक्ट्स को सिलेक्ट कर एवं यार प्रीव्यू तुम्हें देखि परिबो। एबे तुम्हें चाहिले परिवर्तन करी अन्य कोनोसी इफेक्ट्स को सिलेक्ट करि परिबो एवं तापरे ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर। एबे सही परि परवर्ती लाइन टी को सिलेक्ट कर जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एवं तापरे पूर्व परि एड ऑप्शन को जाओ एवं सेठारे थिबा ऑप्शन मध्यरु जे कोनसी गोटे इफेक्ट्स को बाछ। एवं तापरे ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर। एहा द्वारा चतुर्थ लाइन ले मध्य इफेक्ट्स एड हो जिवो। एबे सही परी पंचम लाइन टी को सिलेक्ट कर एवं तापरे पुनर्बार एड ऑप्शन को जाओ। तापरे सेठारे थिबा जेकोनसी गोटिए ऑप्शन को क्लिक कर एवं ताहा मध्यरु गोटे इफेक्ट्स को बाछ एवं तापरे ओके बटन को गोटे थर क्लिक कर। यह द्वारा प्रथम स्लाइड रे सब लाइन गुड़ी करे कस्टम एनिमेशन एड होई जिवो
एबे द्वितीय स्लाइड को सिलेक्ट करो एवं चित्र रे कस्टम एनिमेशन लगाया पई चित्रटी को प्रथमे सिलेक्ट करो तापरे एड ऑप्शन को जाई गटे थरो क्लिक करो तापरे एठारे जेकोनसी इफेक्ट्स कुडी को मध्यरु गोटिए इफेक्ट्स को बाछ एवं तापरे ओके बटन को गोटे थरो क्लिक करो एबे सही परी परवर्ती स्लाइड टी को सिलेक्ट करो एवं एही चित्र टी रे कस्टम एनिमेशन लगाया पई प्रथमे एही चित्र टी को सिलेक्ट करो एवं ता परे एड ऑप्शन को गोटे थरो क्लिक करो एबे एठारे स्क्रॉल बार को तुम्हें व्यवहार करी जेकोनसी गोटिए इफेक्ट्स को बाछ एही भली भाबरे तुम्हें इफेक्ट्स को बाछ एवं ता परे ओके बटन को गोटे थरो क्लिक करो एबे सही परी परवर्ती स्लाइड टी को सिलेक्ट करो एवं एथेरे कस्टम एनिमेशन लगाया पई प्रथमे तुम्हें चित्र टी को सिलेक्ट करो तापरे एड ऑप्शन को जाई गोटे थरो क्लिक करो एबे तुम्हें आउ गोटे इफेक्ट्स को बाछ जे भली वीडियो रे देखा जाई छी एवं तापरे ओके बटन को गोटे थरो क्लिक करो या परे एटारे तुम्हें लेखिथिबा टेक्स्ट को कस्टम एनिमेशन लगाया पई या को सिलेक्ट करो तापरे एड ऑप्शन को जाई एही मध्यनो जे कोनसी ऑप्शन गोटे मध्यरु तुम्हें गोटे इफेक्ट्स को बाछ या परे तुम्हें यार चेक करी पाइबो प्रीव्यू रे एवं गोटे बाछिबा परे तुम्हें ओके बटन को गोटे थरो प्रेस करो एही परी भाबरे तुम्हें कस्टम एनिमेशन को व्यवहार करी परिबो वर्तमान तुम्हें फाइल को तुम नाम रे एवं टाइटल रे इंप्रेस टेस्ट रखी डेस्कटॉप रे सेव करो एवं ताहा को तुम्हारा शिक्षकों को देखाओ एबे फाइल टी को सेव करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को नहीं फाइल मेनू को गोटे थर क्लिक करो जो भाई वीडियो रे देखा जाइछि एहा परे एहिठार थिबा सेव एज ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक करो एहा द्वारा तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो तुम्हें केउठारे तुम्हारा फाइल टी को सेव करिबा पई चाहुंचो एहा को सिलेक्ट करि परिबो तुम्हें एहा को डेस्कटॉप रे सेव करि परिबो किंबा अन्य कोनसी स्थान रे सेव करि परिबो जेहेतु वर्तमान आमे एही फाइल टी को डेस्कटॉप रे सेव करिबा तेनु एहा को डेस्कटॉप को सिलेक्ट करो एबे फाइल नेम जगह रे तुमे एही ठारे तुम नाम एवं ता सहित जे भली वीडियो रे वर्तमान लेखा जाय छी CS इंप्रेस टेस्ट एबे तुम्हें देखि परिबो या डेस्कटॉप रे सेव हबो एबे सेव ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो एहा द्वारा तुम्हारा फाइल टी तुम्हें जेउ नाम रे सेव करितिलो सेही नाम रे डेस्कटॉप रे सेव होई जिवो समस्त शिक्षक किंबा ट्रेनर को आमे अनुरोध करूछु कि समस्त छात्र परीक्षा देई सारी छंती कि नाही चेक करिवे परवर्ती क्लास रे तुमे माने समस्ते गोटिए लिखित परीक्षा देबो जेउथिरे तुमको 30 टी प्रश्न पचरा जिवो जहा कि मल्टीपल चॉइस हेबो प्रत्येक प्रश्न पई चारोटी ऑप्शन रु केवल गोटिए सठिक उत्तर सेठारे थिबो एवं तुमको ताहाकु टिक करिबा को हेबो
लिखित परीक्षा परे तुम्हें इम्प्रेस टू रो मॉड्यूल आरंभ करिवो जेउथिरे तुम्हें इम्प्रेस रो एडवांस फीचर गुड़िक शिखिवो। कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती